फ्रेंड्स, वेलकम बैक। तो फ्रेंड्स, अभी की न्यूज है, यूएस टू एक्सपोर्ट वैक्सीन रॉ मटेरियल, डिप्लॉय एक्सपर्ट टीम टू हेल्प इंडिया। वाओ, तो ये तो बहुत ही अच्छी न्यूज बता रहे हैं, तो बहुत ही पॉजिटिव न्यूज लग रही है और सुन के हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि बीइंग फार अवे फ्रॉम इंडिया हमारे को तो और चिंता होती है। वैसे ही जब यहाँ यूएसए में इतनी प्रॉब्लम्स हो रही थी, तो जिन जिन के लव्ड वंस अमेरिका में थे उनको भी बहुत इंडिया में बहुत चिंता हो रही थी, और आप लोगों ने भी इतने कमेंट्स किए थे कि इतनी बुरी हालत हो रही है यूएस में, आप प्लीज टेक केयर करो। अब वही अब हमें चिंता हो रही है कि आप लोग भी प्लीज टेक केयर करो, क्योंकि बहुत बुरी हालत हो रही है। तो अब ये देख के सुन के ये न्यूज को कुछ शांति मिली है कि पॉजिटिव न्यूज आई है। तो चलो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं और पता करते हैं एग्जैक्टली न्यूज है क्या। तो वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आप चैनल पर नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकन को क्लिक कर लो, ताकि आपको हमारे सारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे हम अपलोड करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया, प्लीज लाइक एंड शेयर। हमारा दूसरा चैनल, ट्विटर, इंस्टाग्राम अकाउंट, सबके डिटेल्स है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनको भी सब्सक्राइब और फॉलो कर लेना। चलिए शुरू करते हैं। And it is the big news that's just coming in. It's a huge diplomatic win for India in COVID times. The US finally confirms it's going to be providing vaccine raw material to India. Good. The United States has identified sources of specific raw material urgently required for Indian manufacturers of the Covishield vaccine that's going to be immediately made available for the country. The US has identified suppliers of rapid diagnostic test kits, ventilators and personal protective equipment also. That is going to be immediately made available for India. Mm. So there is some agreement that has been worked out between the Indian government and the American administration, wherein the US has now identified raw materials required for the manufacture of Covishield vaccine that's been made by the Serum Institute of India, that's been manufactured rather by the Serum Institute of India. Apart from that, there is other kind of help that the US is willing to now extend. This comes at a time when there's been a furore over the United States not really lending a helping hand when we in fact require it the most. Geeta Mohan, our foreign affairs editor, is getting us more details on that front. Geeta, specifically, do tell us, what is it that the US is willing to help us with right now? Because providing raw materials and helping us with personal protective equipment is one thing, and actually giving out jabs of AstraZeneca, especially a vaccine that's not being used in the US right now, that's another thing altogether. So where does this help end and begin really? Well, very rightly pointed out to us, Neha, when it comes to the vaccine, there is no clarity on whether they're going to send the vaccines or not. But remember the request of India and the Indian administration ever since February 5th, when the laws were passed to ensure that there are no exports, and export was banned of raw materials to make the vaccine. Ever since then, India has been raising the issue with the US administration to allow raw materials to be sent to India. So that primary concern of India, which India has been raising for over 2 months now, has finally been heard. And despite the fact that we saw those tweets in the morning of Jake Sullivan, the National Security Advisor and Secretary of State Antony Blinken, where they were rather vague, now there's clarity after the conversation that took place between the National Security Advisors of India and the United States of America, that indeed raw materials to make the vaccine for the production of Covishield vaccine has been sourced by America, and they will be sending it to India at the earliest. Now we'll have to wait and see whether if they are going to send across those extra or the AstraZeneca vaccines that are not being used in America. But the fact that one aspect of India's requests firstly have been heard, and secondly, the oxygen supplies that India has fallen short of in terms of capability and transportation of oxygen, that's an area where the United States of America again is also right. to help with the equipment that allow generation of oxygen, okay. and also help in storage and transportation. Yes, India's had to turn to the EU, for example, for the same. Geeta, thanks for getting us up to speed with that. Geeta Mohan with that report.
तो फ्रेंड्स सुन के बहुत अच्छा लगा, दिल को अब शांति मिल रही है कुछ हद तक। तो इसमें इन्होंने ये बताया कि रॉ मटेरियल्स भेजेंगे। अब इसमें ये कह रहे थे एस्ट्राजेनेका के बारे में कि वो वैक्सीन भी शायद वो भेज रहे हैं, पर जो हमने दूसरी न्यूज पढ़ी सुनी हुई है उसमें तो उन्होंने एस्ट्राजेनेका तो नहीं बोला था, उन्होंने तो जॉनसन एंड जॉनसन बोला था कि यूएस जो है जॉनसन एंड जॉनसन भेजेगा, जिसकी एक सिंगल डोज ही लगानी होती है। तो अब यहाँ पे थोड़ा कुछ डिफरेंट इस बारे में इंफॉर्मेशन मिली है, पर देखते हैं आगे पता चलेगा कि कौन सी वैक्सीन एक्चुअली में भेजेगा यूएस। पर एटलीस्ट उन्होंने ये तो किया कि रॉ मटेरियल जो मांगा जा रहा था वो उसको यस कर दिया उन्होंने, और वो ही नहीं उन्होंने ये भी कहा कि हम वेंटिलेटर्स भी भेज देंगे, और साथ में ऐसे लग रहा है कि वो ऑक्सीजन बनाने की मशीन भी भेज रहे हैं, और कैसे ट्रांसपोर्ट करनी है ऑक्सीजन को उसके लिए भी वो हेल्प कर रहे हैं। तो काफी अच्छा लग रहा है कि एक दूसरे की हेल्प करने के लिए वो शुरू हो गई है, और खासकर जब इंडिया को बहुत ही उसकी नीड है, क्योंकि बाद में करने से अच्छा जब बहुत लेट हो जाए उससे अच्छा है कि जब चाहिए तभी हेल्प हो जाए। तो होपफुली अब सिचुएशन जो है धीरे धीरे जो है ठीक हो जाएगी, और जो ऑक्सीजन की प्रॉब्लम हो रही है इंडिया को वो खत्म हो जाएगी। राइट, तो अच्छा न्यूज, अच्छा वीडियो था, और आई होप कि मतलब जो भी है जल्दी जल्दी हो, क्योंकि टाइम सेंसिटिव है। और मैंने न्यूज देखी थी कि यूएस ने कुछ कहा था कि 1.8 बिलियन डॉलर्स वो इंडिया को दे रहे हैं एज हेल्प। उसके बाद मैंने ये भी देखा था सुबह कि ऑक्सीजन के बारे में कुछ बात थी कि ऑक्सीजन पता नहीं जनरेटिंग यूनिट्स भेजेंगे या कैसे ऑक्सीजन जनरेट करनी है उसके लिए कुछ हेल्प करेंगे। और जॉनसन जॉनसन की न्यूज एक दिन पहले आई थी कि जिसको क्लियरेंस दे दी गई है यूएस पॉपुलेशन के लिए और आउटसाइड पॉपुलेशन के, तो जॉनसन, मगर जॉनसन जॉनसन तो प्राइवेट कंपनी है तो वो अपना डिसीजन लेगी। और उसके बाद जो रॉ मटेरियल है उसका भी मैंने देखा था, ज्यादा उसकी कवरेज अभी तक नहीं आई है, मगर ये था कि कुछ सोर्सेज जिनके पास अब एक्सेस हो गई है उससे उन्होंने अरेंजमेंट किया है, तो सभी नहीं मगर उन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं कुछ कुछ जगह है जहां पे एनफ है जिनको भेजेंगे। तो अब देखना पड़ेगा कि कितनी जल्दी से ये होता है, और इससे राहत तो मिलनी चाहिए। मैंने ये भी देखा था कि और डिफरेंट कंट्रीज हैं वो भी कोशिश कर रही हैं इंडिया को हेल्प करने के लिए, तो मेरे ख्याल से सबसे ज्यादा जरूरत होगी ऑक्सीजन की, और उसके बाद जो है लॉन्ग टर्म के लिए वैक्सीनेशन की, क्योंकि मैंने ऐसी कोई न्यूज नहीं सुनी है कि वैक्सीन शॉर्ट पड़ गई है। सिर्फ ये सुना था मोस्टली कि हॉस्पिटल के बेड्स शॉर्ट है और ऑक्सीजन की कमी है, तो देखते हैं आगे क्या होता है। बट काफी तेजी से डिप्लोमेटिक लेवल्स पे ये सब बातें हो रही हैं, और मेरे को पता नहीं इंटरनली क्या हो रहा है, बट ये जेस्चर अच्छा है। और ये सिर्फ यूएस नहीं, मेरे ख्याल से और भी डिफरेंट कंट्रीज हैं जो सारी हेल्प करना चाहती हैं इंडिया की, तो ये काफी अच्छी न्यूज है। मगर मुझे लगता है इसकी कवरेज ज्यादा आनी चाहिए और ज्यादा डिटेल्स आने चाहिए कि आप कब तक रॉ मटेरियल भेजेंगे, कौन सी वैक्सीनेशन जाएगी, कब जाएगी, और वहां पे इंडिया में किस तरीके से यूटिलाइज होगी, कैसे ट्रांसपोर्टेशन होगा, क्या प्लान है, अगर रॉ मटेरियल जाता है तो कितनी जल्दी वैक्सीन प्रोडक्शन बढ़ जाएगी। अभी तक ये भी न्यूज नहीं है कि क्या वैक्सीनेशन कम अवेलेबल है, कहीं न्यूज आ रही है कि एनफ अवेलेबल है, कई न्यूज आ रही है कि एनफ नहीं है, तो अभी तो काफी न्यूज आ रही है कि हो सकता है इंडिया में कुछ लोग लगवाना नहीं चाहते, तो मेरे ख्याल से उनको भी मोटिवेट करना पड़ेगा कि लगवाइए। और जहां तक अभी तक पूरी स्टडी हुई है वो तो यही है कि अगर आप कोरोना वायरस की वैक्सीन लगा लेते हैं तो आपको इमरजेंसी सिचुएशन नहीं पैदा होगी, चाहे आपके जो भी मतलब रीजंस हैं, आपकी जो भी इम्यूनिटी लेवल है, मगर वैक्सीन से काफी फर्क पड़ जाता है। तो काफी अच्छी न्यूज है, और आप बताइए कि वाकई ये सब चीजें हो रही हैं नहीं हो रही, तो अभी न्यूज ज्यादा आएगी तो पता चल जाएगा कि कितनी क्वांटिटी में रॉ मटेरियल आ रहा है, कितना सामान जल्दी से आ रहा है डिफरेंट कंट्री से, और कैसे यूटिलाइज किया जा रहा है। अच्छा वीडियो था। यस फ्रेंड्स, और मुझे अभी याद आ रहा है कि कहीं पे मैंने ये भी पढ़ा था कि मोदी जी ने ट्वीट भी किया था कि मैं खुद बात कर रहा हूँ वहां पे अमेरिका में, और बहुत अच्छी बातचीत चल रही है, बहुत पॉजिटिव है, और वो हेल्प करेंगे। तो मेरे ख्याल से मैंने कल ही ये पढ़ा था, और अभी कुछ टाइम के अंदर ये भी न्यूज आ रही है। तो वाकई में मोदी जी ने बहुत जल्दी जल्दी स्टेप्स लिए हैं जिससे बहुत जल्दी जल्दी काम हो रहा है, तो बहुत अच्छी बात है। दोनों कंट्रीज अगर एक दूसरे के साथ मिलकर काम करेंगी, और खासकर इस टाइम में ऑफ नीड में, तो एक तो रिलेशनशिप भी अच्छी होगी, गुडविल भी होता है। तो फ्रेंड्स बहुत अच्छा लगा सुन के, तो चलो चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय। तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को
हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।